हेलो एवरीवन, वेलकम टू प्लस ट्रेड। देखिए, जो सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल 2022 की वैकेंसी है, उसका जो टाइपिंग टेस्ट चल रहे हैं वो 4 दिसंबर से शुरू हुए हैं और आगे तक चलेंगे। तो अगर इसका मैं आज रिव्यू दूंगा GC2 अजमेर राजस्थान का, जो सेंटर बना है वहाँ का। देखिए, आपको एडमिट कार्ड में लिखा होगा कि 7 बजे आपकी एंट्री होगी। तो आप बाद में भी वैसे जा सकते हैं, पर आप पहले जाएंगे तो पहले आपकी टाइपिंग हो जाएगी। और जो डॉक्यूमेंट लगेंगे गेट पर, वो आपका ओनली एडमिट कार्ड एक बार देखा जाएगा और उसके बाद आपसे एक साइन करवाया जाएगा। उसके बाद आपको आगे भेज दिया जाएगा। जब वहाँ पे आप पहुँच जाएंगे तो आपको कहा जाएगा कि आपका जो बैग है और बाकी सामान है वो आप उसमें टेंट में रख दो, और आपको बस आधार कार्ड, मतलब कोई भी आईडी प्रूफ, और उसके साथ एडमिट कार्ड की 2 कॉपी और एक पेन और 2 फोटो, ये दोनों डॉक्यूमेंट लगेंगे। और आपको कहा जाएगा बाकी सामान आप अपना बैग में रख दो और आपको आगे भेज दिया जाएगा। उसमें जैसे 50-50 का ग्रुप बन रहा है, उसमें आपको सबसे पहले ऐसे फॉर्म दिया जाएगा एक, उसमें आपको कुछ डिटेल्स फिल करनी होंगी। उसमें आपका नाम होगा और बाकी जो बाकी नाम होगा, और आप टाइपिंग किस में देना चाहते हैं, हिंदी इंग्लिश, वो चूज़ करवाया जाएगा। आपका फ़ोटो लगेगा उसमें, और वो जो एडमिट कार्ड पे लिखी होती है लाइन मतलब मैं प्रमाणित करता हूँ कि मैं वही व्यक्ति हूँ, वो आपको उसमें लिखना होगा। और उसको जब आप एक ऑफिसर को मतलब वो फॉर्म जमा करवाएंगे तो वो एक फाइल जो आपकी पहले बनी हुई है वो आपको वहाँ पे देकर आगे आपसे फिंगर लगवाई जाएगी, साइन करवाए जाएंगे और आपको मतलब वेरीफाई किया जाएगा। फिर आपको साइड में बैठा दिया जाएगा। उसके बाद आपकी लाइन बनवाई जाएगी। उसमें फिर आपको जो TCS ने एग्ज़ाम लिया था वो आपका वेरिफिकेशन करेंगे कि मतलब फिंगर लगवा कर आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा। उसके बाद एक और लाइन में आपको अलग से बिठा दिया जाएगा। फिर आपका जो वो है टाइपिंग के लिए आपको अंदर बैठा दिया जाएगा। देखिए, वहाँ पे 50 एक कंप्यूटर लगाए गए हैं जो कि टाइपिंग के लिए एक साथ 50 बंदों को एक बार टाइपिंग करवा देते हैं। उसमें फिर आपको बैठा दिया जाएगा और आपको काफ़ी इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे। मतलब आपको ये ध्यान रखना है उस पर जाके कि आपको स्टार्ट का बटन, मतलब जितना वो कहे ना उतना ही करना है। स्टार्ट का बटन जाते नहीं दबाना है, क्योंकि आपकी टाइमिंग स्टार्ट हो जाएगी और फिर आप रह जाएंगे उसमें। आपको पेपर तो मिला नहीं होगा, इसलिए आप जैसे जैसे वो बोलें वो ध्यान से आप उनकी बातों को सुने। पहले आपको वो MS वर्ड खुला रहेगा वहाँ पे, जैसे ही जाएंगे तो उसमें पहले देखेंगे, मतलब कहेंगे कि आपको कीबोर्ड अपना चेक कर लो, तो आप कीबोर्ड चेक कर लेना पहले। उसके बाद अच्छी तरह फिर 2-3 मिनट देंगे, फिर 10 मिनट तक आपको इंस्ट्रक्शन देंगे। फिर आपको कहेंगे कि अगर आप तैयार हैं तो फिर वहाँ पे एक स्टार्ट का बटन आएगा। फिर आपको वो मतलब पहले मैटर प्रोवाइड कर देंगे। देखो, 3 पेज का मैटर आ रहा है, उसमें अगले पहला पेज ख़त्म होके जो दूसरे पेज पे एक लाइन पे 350 वर्ड लिखा हुआ आ रहा है। मतलब उससे पहले ही 350 तो हो जाते हैं, क्योंकि की स्ट्रोक काउंट होते हैं ना, इसलिए। तो आप अगर एक पेज से थोड़ा सा ऊपर भी जाते हैं ना तो आपकी टाइपिंग पास हो जाएगी। इसलिए आप थोड़ा ध्यान से टाइप कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे जो भी जितने भी वहाँ पे कीबोर्ड हैं वो सारे प्रोडॉट के हैं, और वो प्रोडॉट के जो कीबोर्ड हैं वो काफ़ी मतलब इतने स्मूथ चल रहे हैं। आपका एक बटन हाथ भी लगेगा ना, उंगली भी लगेगी तो भी वो बटन दब जाएगा। तो आप ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। उसमें मतलब डबल स्पेस काफ़ी दब जाते हैं, जिससे फिर वो आपकी टाइपिंग ख़राब हो जाती है और आप क्वालिफाई नहीं कर पाते। तो आप थोड़ा सा ध्यान से करेंगे उसको, और उसके बाद जैसे ही स्टार्ट बोलेंगे वो आप स्टार्ट कर लेना, और उस पर टाइमिंग लिखा हुआ आ जाएगा। जैसे जैसे आपकी टाइपिंग करते जाएंगे वो टाइमिंग लिखा हुआ आ जाएगा। और जब एक बार स्क्रॉल करने के लिए आपको माउस से स्क्रॉल करना है, बाकी तो अपने आप स्क्रॉल होता जाता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या होगा, उसमें फिर जब आपकी उसमें 350 वर्ड टाइप हो जाएंगे तो उस पर स्क्रीन पर लिखा हुआ आ जाएगा, और बाकी आप बाद में आराम से करते रह सकते हैं जितने भी आपका टाइम बचा है उसमें। जैसे कि आपकी टाइपिंग फिर कंप्लीट हो जाएगी, आपको वहीं पे साइड में खड़ा कर दिया जाएगा, वहीं लैब के अंदर ही।
और आपका जो प्रिंट आउट है वो निकाल लिए जाएंगे, फिर आपसे साइन करवा लिए जाएंगे। वैसे तो आपको वहीं पता लग जाता है कि क्वालिफाई हैं या डिसक्वालीफाई, मतलब क्वालिफाई नहीं हुए हैं, नॉट क्वालिफाइड हैं। बाकी आपको फिर बाहर बैठा दिया जाएगा। फिर 10-15-20 मिनट बाद जो आपके जो पास होंगे, क्वालिफाई कर जाएंगे, उनको अलग से एडमिट कार्ड देकर साइड में कर दिया जाएगा, और जो क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे वो बाहर भेज दिया जाएगा उनको। मतलब वहाँ पे काफ़ी टाइम वाइम नहीं लग रहा ज़्यादा। जो मेरे लड़के से बात हुई है वो वहीं गया था। तो आप अपना आराम से जाइए और टाइपिंग दीजिए। बस यही मैंने तो बताना था। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।